हमारी वीडियो में आप लोगों का वेलकम है। क्या आप लोग भी स्नैपचैट पर कोई भी वीडियो बनाते हैं और उसमें साउंड नहीं आ रहा है, आप लोग कुछ भी बोलते हैं पर उसमें आवाज़ नहीं सुनाई दे रहा है उस वीडियो में, तो आप लोग इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं? तो आज की हमारी वीडियो इसी टॉपिक पर है। स्नैपचैट साउंड प्रॉब्लम को आप लोग एक दो सेटिंग में आप लोग फिक्स कर सकते हैं। सबसे पहले आप लोगों को इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आपका बिना टाइम वेस्ट किए। सबसे पहले आप लोगों को प्ले स्टोर पर आना है और यहाँ पर आप लोगों को स्नैपचैट को करना है अपडेट। जैसा कि आप लोग यहाँ पर प्ले स्टोर पर आएंगे तो स्नैपचैट को यहाँ पर अपडेट कर लेना है। तो आप लोग जैसे ही प्ले स्टोर को अपडेट कर लेंगे तो यहाँ पर स्नैपचैट पर लॉन्ग प्रेस करना है। जैसे ही लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा है ऐप इन्फो का। इसी ऐप इन्फो पर आप लोगों को करना है क्लिक। जैसे ही ऐप इन्फो पर करेंगे क्लिक तो आप लोगों को यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा परमिशन का। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं परमिशन के ऑप्शन पर आना है और आप लोगों को यहाँ पर माइक्रोफोन का अगर डोंट अलाउ है तो आप लोगों को इसे अलाउ ओनली पर करना है क्लिक। आप लोगों का ये माइक्रोफोन ऑन हो जाएगा और आप लोगों को यहाँ पर कैमरा का ऑप्शन भी ऑन कर देना है और आप लोगों को यहाँ पर कोई भी माइक्रो का फ़ोन जो है ऑन हो जाएगा और आप लोगों का वॉइस आने लगेगा स्नैपचैट के वीडियो में। तो आज की हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं एंड हमारे वीडियो को लाइक करें और अपना एक प्यारा सा कमेंट करें। और चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।